हेलो एवरीवन, मिया वेलकम बैक टू माय चैनल। दिस इज़ मी एंड आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही लाजवाब से डिश लेकर आई हूँ। इस डिश का नाम है चिकन ब्रेड पिज़्ज़ा, जिसको हम लोग नाश्ते के तौर पे भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए इसकी रेसिपी को शुरू करते हैं। आपको सबसे पहले लेना होगा धनिया, प्याज और ग्रीन चिलीज़ फाइनली चॉप्ड लेने हैं एज ऑफ you can see in the video. Now we are going to take ginger garlic paste. As everybody knows, chicken के साथ ginger garlic paste is must. For toppings we need cheese, mayonnaise, I took Fun Foods, and also tomato ketchup. Large sized bread as base. Now we are going to mix the mixture in a bowl. I took chicken, now ginger garlic paste, and all the vegetables that I have finely chopped. We'll mix everything in a bowl. आप चाहें तो शिमला मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। हमारे वहाँ शिमला मिर्च इतनी ज़्यादा पसंद नहीं की जाती, इस वजह से मैंने नहीं डाला है। अब आप इसमें नमक डाल दें। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालेंगे, क्योंकि सारे नमक की क्वालिटीज़ अलग अलग होती हैं, ब्रांड्स अलग होते हैं। तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डाल लें और इसे बहुत ही बेहतरीन तरीके से मिक्स कर दें। मिक्स आपको बहुत ज़्यादा दबा दबा के नहीं करना है, क्योंकि प्याज पानी छोड़ देगा, और अगर पानी छोड़ता है तो आपका चिकन ब्रेड पिज़्ज़ा अच्छा नहीं बन पाएगा। तो बहुत ही हल्के हाथों से इसे मिक्स करें, बस इतना कि आपकी सारी चीज़ें मिक्स हो जाएं और कोई भी बहुत ज़्यादा प्रेशर इस पे एक्सर्ट ना हो। चलिए जी, हमारी तो मिक्सिंग हो गई। अब हम आगे चलते हैं नेक्स्ट प्रोसीजर पे, जो कि है असेंबलिंग। असेंबलिंग के लिए हमें ब्रेड ले लेना है एज अ बेस, आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू। एंड नाउ हमें उसके ऊपर अपना जो मिक्सचर है उसे स्प्रेड कर देना है इवनली हर तरफ, ताकि आपको हर बाइट में इक्वली टेस्ट प्रोवाइड हो सके और ये बहुत ही बेहतरीन भी लगता है। तो चलिए, हमने अच्छे से इसे स्प्रेड कर लिया है। लेट मी गिव यू द साइड व्यूज़ ऑल्सो। यहाँ पे हमारे स्लाइसेस तैयार हो चुके हैं और अब हम इन्हें शैलो फ्राई करेंगे। और मैंने एक पैन ले लिया है। पैन में मैंने 2 टेबलस्पून ऑलिव ऑयल डाला है। आप चाहे तो फॉर्चून भी ले सकते हैं, आप चाहे तो मस्टर्ड ऑयल भी ले सकते हैं। अब हम इसे पलट लेंगे, बिकॉज़ ये एक साइड से पक चुका है। अब हम अगली साइड से भी इसे थोड़ा सा शैलो फ्राई कर लेंगे, ताकि हमारा जो ब्रेड है, जो कि हमने बेस की तरह से यूज़ किया है, वो भी थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाए। एंड अब हम इसे उतार लेंगे। उतारने के बाद हम इसे टॉप अप करेंगे मेयोनीज़ से। सबसे पहले मैंने मेयोनीज़ लगाया है। मेयोनीज़ को आपको चारों तरफ लगाना है, इवनली स्प्रेड एज आई सेड। नाउ जस्ट स्प्रेड इट एंड स्प्रेड इट। अब इसके बाद हमने ले लिया है अपना टोमेटो केचप। टोमेटो केचप को भी आपको बिल्कुल मेयोनीज़ की तरह से ही स्प्रेड करना है, ताकि आपके हर कोनों में ये पहुंच जाए। ये मैंने साइड से अपने हाथों को भी लगा दिया। नाउ वी आर गोना ग्रेट आवर चीज़। चीज़ को हमने श्रेडर में लिया है एंड इस पिज़्ज़ा के ऊपर श्रेड करेंगे, सो दैट इवनली स्प्रेडिंग भी हो एंड हमारा चीज़ मेल्ट भी हो जाएगा, बिकॉज अभी हमारा ब्रेड पिज़्ज़ा गरम है। लीजिए भाई, मैं कैसे हाथ नहीं लगा सकती, मैंने भी किनारे की तरफ सही कर दिया। अब मम्मी ने इसे कट कर लिया है। कट करने में हमारे पिज़्ज़ा कटर लिया और उससे बस एक टुकड़ी बनाया और कट गया ये। चलिए, अब हमने इसे काट लिया। ये हमारा डबल क्लिप चल रही है, बिकॉज़ हमें दिखाना था कि कितना अच्छा। चलिए, हम लोग इसी के साथ एक और पिज़्ज़ा स्लाइस को प्रिपेयर कर लेते हैं टॉपिंग्स के साथ। सबसे पहले एज ऑलवेज मेयोनीज़ लगेगा, फिर हमारा टोमेटो केचप लगेगा। जितना अच्छे से हो सके उतने अच्छे से इसे स्प्रेड कर लें। और नाउ वी आर गोना ग्रेट आवर चीज़ ऑन टॉप ऑफ द पिज़्ज़ा। लीजिए भाई, हमारा पिज़्ज़ा पे पूरी चीज़ डल चुकी है। अब इसकी कटिंग सेरेमनी भी हो जाए।
चलिए भाई, अब हम लोग शिफ्ट कर लेते हैं अपने सड़े हुए प्लेट से एक अच्छे सर्विंग प्लेट पे। और ये लीजिए, हमारा ब्रेड पिज़्ज़ा बिल्कुल ही रेडी है। चीज़ ब्रेड पिज़्ज़ा बिल्कुल ही रेडी है। इसे मैंने टेस्ट भी कर लिया और माशाल्लाह बहुत बेहतरीन टेस्ट है। सो गाइस, आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। हमारी वीडियो को लाइक कर दें, फैमिली के साथ शेयर कर दें एंड हम सब्सक्राइब कर दें हमारे चैनल को। थैंक यू।